हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? जहाँ कभी होंगे, अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, जबरदस्त होंगे। मैं जिशान फर्नीचर आप लोगों के लिए एक वीडियो और लेकर आए हैं। आज ये देख सकते हो हमारी है हाइड्रोलिक। तो इसमें आज हम लोग हाइड्रोलिक लगाने वाले हैं, आपको दिखाएंगे और बताएंगे और सिखाएंगे और जानकारी भी देंगे। तो हम लोग सबसे पहले क्या कर लेते हैं, इसको खोल देते हैं। आज हम लोग इसमें बांधेंगे। जैसा कि मेरा सब में हो गया है, तो आपको बांध के दिखाएंगे और बताएंगे। 15 kg की हमारी हाइड्रोलिक है। जैसा कि इसमें पहले टाइट कर लेना है, तो इसमें हम लोग टाइट कर लेते हैं क्योंकि अकेले लगाएंगे और बेड आउट मेजर टेप से लगाएंगे, तो बताएंगे और सिखाएंगे बेड आउट मेजर टेप से। तो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग टाइट कर देते हैं। वैसा इधर वाला भी टाइट कर लेना है। जैसा कि मेरा हो गया है, ये देख सकते हो। जैसा कि देख सकते हो हमारा ये वाला हो गया है। अब ऐसा सेम इधर भी ऐसे बांध देते हैं जितने पे टिकता है। लगाना है। जैसा कि मेरा हो गया है, आप लोग देख सकते हो। ये हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और सबसे इजी तरीका, सबसे अच्छा तरीका है बेस्ड आउट मेजर टेप से हाइड्रोलिक फिटिंग बांध के आपको दिखाएं और बताएंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। ये देख सकते हो, ये भी मेरा हो गया। ये इसमें पूरा मेरा हो गया है।